आपने किसी ऐसे युद्ध के बारे में सुना है जो इंसानों और पक्षियों के बीच में लड़ा गया हो? इंसानों और पक्षियों के बीच की ये लड़ाई वर्ष 1932 में ऑस्ट्रेलिया में लड़ी गई थी। ऑस्ट्रेलिया में ईएमयू नाम के पक्षी की संख्या काफी ज्यादा बढ़ चुकी थी और ये नस्ल फसलों को बर्बाद कर रही थी। मेजर जनरल मेरिडिथ के नेतृत्व में मशीन गन के साथ एक टीम भेजी गई, लेकिन इस युद्ध के अंत में ऑस्ट्रेलियन आर्मी को युद्ध मैदान छोड़कर वापस जाना पड़ा और इस तरह से ईएमयू वॉर में ऑस्ट्रेलियन आर्मी को पक्षियों के हाथों हार